बर्तमान जाऊँ बड़ घागरा सान घागरा 5 किलोमीटर दूर में अवस्थित बड़ घागरा बड़ घागरे कौन अच्छे आम भी जानू कि चल जाऊँ देखा कौन देखिए देखदेवी देखो तो बड़ घागरार डैम बांधिक रखी पिकनिक करवाली जगह मान अच्छे पिकनिक स्थान पिकनिक करवाली जगह अच्छे गाधा पानी की भी जगह अच्छे खंडाधार डैम बहुत सुंदर लगुच घागरा बहुत सुंदर पूरा बढ़िया स्टाइल पड़ुछ नहीं ऊपर के पानी आसूचे पाइप रे ऑटोमेटिक पाइप ऊपर पानी आसूचे हो ऊपर पानी पाइप जेन हाँ हेतु आसू जाओ हेतु आसू जाओ बड़ घागरा बड़ घागरा आसुची पाइप रे ऑटोमेटिक पानी ये बंध बंधा टाइप रही पानी आसुची ऑटोमेटिक पानी आसुची देखो तो ये बंध साहाଯ୍य ये तलक बर्तमान पाइप साहाଯ୍य नौकरी कुछ नहीं यहाँ पर पानी जाऊँ। धन्यवाद सांग मैंने मो भिडियो शेष जाए देखी आउ भिडियो केमी लगे निश्चय कमेंट देवे आउ एमती नुआ नुआ भिडियो देखा मो चैनल टी सब्सक्राइब कर दिंतु रही सांग मैंने देखा नेक्स्ट भिडियो रे जय जगन्नाथ।